तो दोस्तों, यदि आप Realme C2 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका वॉल्यूम एकदम स्लो हो गया है या आपका बिल्कुल आवाज़ आपके फ़ोन से नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका Realme C2 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और ये भी एक इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पे मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme C2 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका स्पीकर फट गया है या बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे ठीक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो सर्च करने के बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है मोनो ऑडियो। यह सेटिंग ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत इंक्रीज हो जाता है और आपका वॉल्यूम बहुत ही फास्ट देने लगता है। तो आपको यह सेटिंग कर देना। पहला सेटिंग करने के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग दूसरा मैं आपको बताता हूँ। अब आपको दोबारा यहाँ पर आना है। यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन में इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। तो नीचे आने के बाद यदि आप Realme C2 का फ़ोन यूज करते होंगे और आपका वॉल्यूम स्लो हो गया है, तो उसको बढ़ाने के लिए यहाँ पे एक सेटिंग दिया होता है इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होगा तो इसे आपको टर्न ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, बस आपको अपने Realme C2 फ़ोन में 2 या इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। इन दोनों सेटिंग को करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।